Very good morning, Dr. Gulshan. So yes, good morning, ma'am. I would like to welcome Angel ma'am for this session on the session is on content pedagogy and technology integration. And if I introduce Angel ma'am is working with us as an assistant professor in CIET and CERT, and ma'am is deeply involved in development, training and research with respect to ICT in education. She is also coordinating the development and implementation of online blended courses in ICT in education for teachers and students. She has an expertise in designing and implementing online blended courses in Moodle. She has also worked on developing guidelines on cyber safety, security, and e-content guidelines, and many other guidelines in the development of guidelines. Ma'am is involved in that. She has coordinated ICT in education curriculum project and developed several courses which can be accessed on our one of our initiative, that is ICT curriculum. And there are many more achievements of ma'am. If I say, it would take much time. So you are very well aware and you are very well known to Angel ma'am. You must have done many Niksha courses on which are available on Diksha portal also. And ma'am is deeply involved in that. Ma'am is taking care of the Niksha project also. So ma'am, I am stopping myself here and I am handing over this session to you. Thank you. Over to you, Angel ma'am. Thank you, Dr. Gulshan, and thanks for that warm welcome. And very good morning to all the participants who have joined for this 5 days training. So today's already 123 people are there in the training. So without any delay, we will start. But just to give you some time till others join, I would like to just start with an activity before we get into the session. Okay, so I think all of you have the connectivity. I'm just going to put a link in the group, in the chat box. So I've just put the link in the chat box. You are expected to share three main things which you have newly learned in the last 4 days. You can start typing your answer in the link with no, not in the chat. Box, you should not give your answer in the chat box. Link here, I've put the link in the chat box. Only click on the link, you will get a page. So I'm just sharing my session so that I can also show if you're not aware what to do with this. Gulshan, is my screen visible? Yes, ma'am. It's visible. Yeah. So all of you will be getting like this. So you should not write. You should write 3 points very clearly. Two of you have written. So please wait for the instruction. You will get this page. So I'm removing whatever has been put because it's not correctly posted. So I'm deleting this post. Please wait for the instruction. Yeah. So you're editing. Thank you. So there is a plus symbol. You have to click this. On subject, you write your name. So I should write my name here, and then in writing something, you need to So many have started already writing. So you should write 1, 2, 3. How do you, what all you learned? There are some people who have written only this much. So you need to edit your answers. You should write your name. Many people have not written your name.
So I'm posting again the chat link in the chat box. So we have 100 plus people, hardly like 20 people also didn't respond still. So we'll wait for another few minutes. You should write only three new things which you learned in the last 3 days, last 4 days. If you don't write your name, we cannot count your activity. So you should write your name. If you have not written your name, go and edit it. Your answer must have, like, for example, somebody has written here OER mind map. Go and edit like this. Go to this and edit. Correct your name here. Good. Joel Alexard has changed his color also. So you're exploring now slowly what all you can do. So those who have completed, you can also check what all you can do, what color, what presentation you can update your and responses. Okay. So there are a few more people who have changed the colors of their post. Very good. Right. So let me stop here. Those who are still doing, let them continue to do. Okay. We will start our discussion today. So today we are going to discuss about integration of ICT in teaching, learning and assessment in terms of resources, ethical practice and also. So before we start, why I was asking about this particular question. Like, what did you learn in the last 4 days? If you see here, you read out all the answers, most of the persons have written your answers in terms of tools. See, for example, like stop motion, audio, Canva, stop motion, Lumi, animation, Canva, OLAP, Audacity. So basically, this is what mostly happens in reality also. We are seeing that most of you are participating. Good. Please kindly complete your task of writing. If you have not written your name, please correct your name as well. Okay. So if you see here, most of us, when we ask, what did you learn? We are only telling the list of softwares and hardware or some program which we have learned about. This is what happens with most of the teachers. Okay, so when we see, when we ask the teachers like that, they have to really integrate technology. Most of the teachers only know, somebody has asked where to type. So I've just put the link, you go to this link, click on the plus symbol and type your responses. Okay, those are not that. So mostly when we ask teachers, आप आईसीटी इंटरग्रेट करना है क्या करना कैसा करना है टीचर्स आर नॉट मच अवेयर ऑफ हाउ टू रियली इंटरग्रेट दे आर एबल टू लिस्ट द टेक्नोलॉजी टूल्स दे आर अवेयर ऑफ इट बिकॉज ओवर द इयर्स नाउ लॉट ऑफ ओरिएंटेशन अक्रॉस द कंट्री हैज हैपेंड दे मस्ट हैव जॉइन सम ट्रेनिंग ऑनलाइन ऑफलाइन और सम काइंड ऑफ एक्सपीरियंशियल लर्निंग फ्रॉम नोइंग फ्रॉम पियर डिस्कशंस. So there are multiple ways every teacher has come across what is technology and what is the available technology. But
most of them are not aware why I should really integrate what I should integrate. Okay. So today we are going to discuss about like those main points which we need to think about when we want to integrate in, technology into teaching, learning and assessment. I could see many faces who have already attended SRG training. So some of the points would be like the same what you have listened in the last SRG training, but just brush up again because it has been a year already. But there are a few new points which I have added for the benefit of people who are attending, re-attending the program, so that we can extend a little more knowledge. For new people, it would be a complete discussion on the new topic. Okay, so that's what we are going to discuss in the next few minutes about how we will be integrating technology. So I would request all of you during the session, in between, I'll be asking all of you to participate in some of the other activity. We all know during online sessions, most of us keep the participation on and go off for other work. So it's strict instruction to everyone that you should not go and do any parallel work. Multitasking is not appreciated during this session. Okay. We want you to concentrate on this. Hindi. Okay. There is an instruction that I have to speak in Hindi also. So, thoda dikkat hai, but I'll try to manage. Okay. Yeah. So, sabhi actually, ek request hai. ड्यूरिंग द सेशन आप मल्टीटास्किंग नहीं करना है, एक ही सेशन से कॉन्सेंट्रेट करना पड़ेगा. ठीक है, सो इन बिटवीन थोड़ा थोड़ा एक्टिविटीज भी हम करना चाहिए, आपका रिफ्लेक्शंस भी शेयर करना पड़ेगा. सो कम्प्लीटली एवरी वन हैज टू बी पार्ट ऑफ दिस ट्रेनिंग सेशन. सो वी विल ट्राई टू चेक, एंड दो यू ऑल हैव मार्क्ड अटेंडेंस, आज सेशन शुरू करने के पहले ही गुलशन अटेंडेंस कलेक्ट किया, बट आपका रियल अटेंडेंस आपका एक्टिविटी का ऊपर ही मार्क होता है. ठीक है, सो एक्टिविटी से आप नहीं पार्टिसिपेट करते हैं, अटेंडेंस मार्क किया आपका टुडे, अटेंडेंस नॉट अटेंडेड मार्क करते हैं, राइट. सो दैट हमें इंटरैक्ट करना पड़ेगा थोड़ा एटलीस्ट लर्न करने के लिए. ठीक है, सो मैं सीधा प्रेजेंटेशन का अंदर जाते हैं. प्लीज फॉरगिव मी इफ माई हिंदी वर्ड्स आर रॉन्ग, एटलीस्ट दोस हु डोंट नो हिंदी दे कैन एडजस्ट विद माई हिंदी. So this is what we are going to discuss on the overall. Okay. So by now, sabhi actually jada trainings already attend kiya. You must have attended NCRT trainings also. So by now we would have all understood what is ICT. So just for our own understanding, once again, I'm just recalling it. So what do we mean by ICT? Okay. I'm not going to conduct this activity, but we are just going to recall it. So for us, as per the UNESCO's definition, ICT refers to creating, storing, retrieving, manipulating, sending and receiving digital information. Sabhi hum aage discuss karne ke pehle sabhi ek understanding aana chahiye, so whether all of us understood ICT in the same way. So according to the UNESCO's definition, if any software, hardware, process as an individual item or a combination is used to create, store, retrieve, manipulate, send and receive digital information, then that can be called as ICT. Theek hai, ऐसा नहीं है एक सॉफ्टवेयर क्रिएट कर सकते, स्टोर कर सकते, बट सेंड एंड रिसीव नहीं कर सकते, देन दैट सॉफ्टवेयर कैन नॉट बी कॉल्ड एज आईसीटी. सिंपल एग्जांपल है, अभी मैं एक प्रेजेंटेशन आपका साथ यूज कर रहे हैं. सो अभी ऑनलाइन से हम यूज कर रहे हैं, मैं एक्चुअली प्रेजेंटेशन डिजिटल फॉर्म से क्रिएट किया, मेरा आपका मेरा क्लाउड स्टोरेज से मैं ऑलरेडी सेव किया था, स्टोर किया था, आज मैं रिट्रीव कर रहे हैं. एक्चुअली आप चेक कर सकते हैं इधर कब मैं क्रिएट किया, 21 जनवरी 2022 से क्रिएट किया था ये फर्स्ट टाइम द प्रेजेंटेशन. सो फर्स्ट क्रिएट किया, मैं स्टोर भी किया, मुझे अभी आज प्रेजेंटेशन के लिए कुछ पॉइंट्स ऐड करना है, सो मैं रिट्रीव भी किया था. ओके
थोड़ा इंटरनेट का वजह इधर उधर हो रहे, आई एम सॉरी फॉर इट। सो मैं आज का थोड़ा पॉइंट्स करेक्शंस थोड़ा इनपुट ऐड करना पड़ेगा आज सेशन के लिए। सो मैं रिट्रीव करके थोड़ा एडिटिंग कर दिया, मैनिपुलेट कर दिया, एक्चुअल रिसोर्स से थोड़ा एडिशन कर दिया था आज। सो करने के बाद अभी मैं डिजिटल फॉर्म से जूम का थ्रू आपका सेंड कर रहे, आप भी जूम का थ्रू रिसीव कर रहे। सो टोटली आज मेरा ये मेरा प्रेजी प्रेजेंटेशन है, एक सॉफ्टवेयर यूज कर रहे प्रेजी, प्रेजी का टूल यूज कर रहे, टूल का अंदर एक प्रेजेंटेशन बना दिया। एक्चुअली ये आपका भेजने के लिए इंटरनेट कंपलसरी चाहिए, सभी का भेजने के लिए जूम का थ्रू कनेक्टेड है। सो आप मैं आज बोलना चाहिए आई हैव अन इंटीग्रेटेड आईसीटी, व्हेन आई मीन आईसीटी इट रेफर्स टू जूम, इंटरनेट कनेक्टिविटी, द प्रेजेंटेशन एंड प्रेसिंग। सो चार आइटम टुगेदर ओनली इज द आईसीटी व्हिच आई एम यूजिंग टुडे। I cannot say just by using a presentation I am using ICT. Only when all this happens and whatever is involved together is called as ICT. Okay, so this is what we need to remember when we are going to go ahead. So next we need to understand why do we really need ICT. Hum thoda ek activity abhi kar denge. सभी एक्चुअली आपका फोन ले, फोन और सिस्टम ले लीजिए, डायरेक्टली गूगल से जाना पड़ेगा और एनी ब्राउजर, जस्ट टाइप menti.com, menti.com, menti.com एंड टाइप इट, अदरवाइज आई एम ऑल्सो क्लिकिंग एंड पुटिंग द लिंक फॉर यू। ये डायरेक्टली आप लिंक भी कॉपी पेस्ट कर सकते, क्लिक कर सकते, आप लिंक क्लिक कर देंगे ऐसा आता है आपके लिए, आपका थ्री बॉक्सेस से राइट थ्री बेनिफिट्स ऑफ यूजिंग टेक्नोलॉजी इन योर क्लासरूम। एक एक वर्ड से ही लिखना है, ज्यादा पैराग्राफ नहीं लिखना, इन ओनली वन वन वर्ड यू नीड टू राइट द बेनिफिट एंड जस्ट सबमिट, दैट्स ऑल। Link is in the chat box. Click on the link. TK. I could get like one person has submitted the answer. We have around 140 participants. So 140 people's response should come. 7 people's response have come. Those who have completed, keep watching. Somebody has just typed ICT. Please write the correct answer. Write three benefits which you think technology can give you. Teen benefit likhna chahiye. Aapka Hindi se likhna hai, Hindi se likh dijiye. Kuch issue nahi hai. Very quick, very good. 32 participants have given your response. Still not even 1/4 of the group. We have just reached only 1/4 of the group. Sabhi answers de dijiye. Aapka kya answers pata hai, likh dijiye. You should write benefits. Aapka kya benefit milta hai? What is technology? Nahi likhna hai. Aapka kya benefit milta hai technology use karne ke wajah.
49, 50, very good. 1/3 people are still alive in our session. Will take last one more minute. Only 65 people have responded out of 140. We have reached 50%. Good. We'll take another one more minute till like we get 100 people at least respond to this. Those who have complete, just start, try reading the different responses that has come on the screen. Jada answers aa gaya tha, sabhi actually thoda read kar dijiye, sabhi submit karne ke time tak. So almost we are stopped with 93. That means only 93 people are really active in the class. Others are missing in the class. Gulshan, aap note karna padega. So 40 people, more than 40 people are missing in the classroom. Right. Yeah. So let's move ahead for the discussion. Ab kya observe kar rahe idhar? What did you observe during the session? Ma'am, we get lot of answers, different variety of answers. Actually, lot of answers mil gaya. Most of them have said interesting. Most of them have said interesting. Very good. Active participation. Interactive. But participation, ideas from different people. Second was okay. Interactive. It was interactive. Okay. Joyful learning. Ma'am, you contacted with us regularly. That is very impressive. We are engaged continuously. Right? Very good.
joyful learning, interactive and interesting, and more engaging. More of engagement. Very good. Somebody has also written that it saved time. Critical thinking. It was a critical thinking. Really, critical thinking was applied. Some of you have really thought about what really, how it will be really helpful. Efficiency, collaboration, and automation. Yeah, collaboration and automation. Piche, I know that it was automation ka wajah sabhi answers collate karke hamara paas ek word cloud aa gaya. Correct. Any other thing? Ma'am, different perspective. Different one perspective for one topic. Different angle of thinking. Different angle, the way people give, think about it. Okay, good. It was easily conveyed. Though more than 100 people have conveyed, it is in one screen, the response, right? Yeah, very good. Any other? Increases curiosity. Effective monitoring. Encouraged curiosity. Why? What made to encourage, sir? क्यों कुरिया क्यूरियोसिटी बड़ा हो गया मैडम जब हमने ये टूल्स हम इस्तेमाल करेंगे तो बच्चे की क्यूरियोसिटी बढ़ेगी नहीं आपके लिए क्यों क्यूरियोसिटी आ गया व्हाट मेड यू टू गेट क्यूरियस अबाउट एवरी टाइम दिस इज माय सेकंड टाइम एसआरजी ट्रेनिंग एवरी टाइम आई जॉइंड दिस ट्रेनिंग आई लर्न सो मेनी न्यू थिंग्स सो आई एम वेरी क्यूरियस अबाउट इट वेरी गुड ठीक है इंक्रीज आवर लर्निंग मॉनिटरिंग इज इजी मॉनिटरिंग इज इजी मॉनिटरिंग भी पॉसिबल है बिकॉज़ कितना परसेंट पार्टिसिपेट कर रहे रियल टाइम से देख सकते सो एटलीस्ट हमारा ऐसा हो गया 100 पीपल पार्टिसिपेटेड है थोड़ा 40 पीपल मिसिंग हो रहे 10 पीपल मिसिंग हो रहे इवन समबडी वाज नॉट वाचिंग जस्ट केप्ट क्वाइट एंड देन डूइंग अदर वर्क दैट दे आर फोर्स्ड टू पार्टिसिपेट ठीक है इट्स अ फोर्स इट इज ऑल्सो एबल टू डू अ फोर्स मॉनिटरिंग एंड इट्स एन इनडायरेक्ट वे ऑफ ब्रिंगिंग पीपल ऑन बोर्ड राइट या इंटीग्रेशन हैज हेल्प्ड बोथ टीचर एंड स्टूडेंट ठीक है ईगरनेस ऑल्सो मैम सॉरी ईगरनेस ऑल्सो वन बाय वन बोथ ऑफ यू आर एट अ टाइम करिश्मा मैम Yes, ma'am. Reachable to everyone. We are sitting at different places, but we are interacting and understanding. Reachable to everyone. Yes, that is also true. Many times online training is not effective because हम वन वे मोड से जाते हैं एक प्रेजेंटेशन में शो कर सकते बट मे ही कंटिन्यूसली बात करने के वजह सभी बोर होता है Is it true or not? Yes, ma'am. No? Yes. So there are many times in online training, we don't get engaged. At least in face-to-face, hum physically together present hai, each face dekh sakte hai. Kuch na kuch classroom se joyful behaviors hota hai. Even if teaching doesn't have, kuch bhi interactions hota hai. बट हम ऑनलाइन से आने के टाइम ज्यादा वो इंटरक्टिविटी कैन आई रिक्वेस्ट द एडमिनिस्ट्रेटर टू कीप द माइक ऑन म्यूट नाउ सो दैट आई कैन स्टार्ट द डिस्कशन ऑल द पार्टिसिपेंट्स हैव टू कीप योर माइक्स ऑन म्यूट राइट वी कुड ऑल्सो अंडरस्टैंड अवर ओन चेकिंग लाइक आप इतना दिन लर्न करने के बाद एटलीस्ट 4 डेज यू हैव ऑलरेडी अटेंडेड द ट्रेनिंग राइट सो आपका कितना अंडरस्टैंडिंग हो गया आईसीटी हेल्पफुल है नहीं है सो अभी ज्यादा पैरामीटर्स वी कुड डू इट थ्रू वन एक्टिविटी मैं एक ही एक्टिविटी कंडक्ट किया कितना टाइम यू आई हैव यूज्ड दिस वेरी लेस टाइम वाज वेरी वेरी लेस यूज्ड अभी 140 पीपल का मैं पूछना चाहे आपका बेनिफिट बता दो हार्डली इवन इफ आई टेक वन फुल आवर वी कुड एटलीस्ट आस्क ओनली फ्यू पीपल टू शेयर But abhi, more than 100 people have shared their response. So, sabhi participate karne ke liye jagah mila. Right? There was a space for participation. It was reaching to everyone irrespective of where they are. Aap jyada dur se hai, paas hai, doesn't matter.
whoever you are, wherever you are, आप actually participate कर सकते हैं. दूसरा चीज है, कुछ कुछ पर्सन का हिंदी कंफर्टेबल है, कुछ पर्सन के लिए इंग्लिश कंफर्टेबल है. सो वो ऑप्शंस भी था आपका, कुछ भी लैंग्वेज से टाइप करने के लिए भी ऑप्शंस मिला मिल गया था. सो टेक्नोलॉजी गिव्स एन ऑप्शन फॉर एनगेजिंग पीपल इरेस्पेक्टिव ऑफ मल्टीपल बैकग्राउंड्स, राइट. एंड आप सभी का एक्चुअली आप क्वेश्चन कर दीजिए आपके लिए, यू थिंक योरसेल्फ. When colorful things were coming on the screen, when your answers were getting populated, where did you at least think 1 minute to watch the screen? Kitna person watch kiya? Hand raise kar sakte? Digital hand raise. Let's see how many of you watched whether my answer is coming in the screen or not. See, hum dekh sakte, like most of the people, we wanted to check ourselves. Why did you check? You are all adults. What is great about your answer coming here? You are not going to get any prize. Your name is also not coming. But why we are thinking that I should come? It's a normal human tendency to be, identified with our work, right? Hamara classroom se bhi aisa bachcho hai na, wo classroom participate karne ke liye interest hota hai. Classroom se engage करने के टाइम से आइडेंटिफाई करने के लिए ज्यादा एक्सपेक्ट करते हैं. दे वेट फॉर देयर अस टू आइडेंटिफाई देयर पार्टिसिपेशन, रिकॉग्नाइज देयर पार्टिसिपेशन. सो हम एडल्ट्स ऐसा बिहेवियर है हमारा, चिल्ड्रन का ज्यादा होता है. सो दैट इज वन रीजन दैट वी वॉन्टेड टू यूज टेक्नोलॉजी इन आर क्लासरूम. आई रिक्वेस्ट ऑल ऑफ यू टू put down your hands, because we could see that most of you have really felt that I wanted to see. Thanks for your response. So hum aage jatenge, hum discuss karne ke liye aaj ICT integration kyun important hai, right? Do teen point actually aap sabhi likha tha, but I just want to pull out the important points that has come. So hum reach kiya tha 100 people ka upar, so very good participation. I congratulate everyone for taking time to participate. Abhi idhar aap dekh sakte, kuch kuch words chota hai, kuch words bada hai. There is a lot of analytics. Piche artificial intelligence is working to do the analysis of your data. So abhi jyada sabhi artificial intelligence ka upar baat kar rahe piche, right? This is one of the application. We as a human being are not taking the response to evaluate. Usually hum kya karte hain classroom se pura answers collate karke hum hi manually calculations karte hain. Idhar hamara intelligence ka alawa piche artificial intelligence machine learning is working. Ye dono actually saath kaam karke hamara actually data aisa collate karke diya tha. So aap dekh sakte idhar teen word zyada bada aa gaya. Kyun? ये तीनों वर्ड्स ज्यादा पर्सन लिखा था, दैट्स व्हाई इट हैज कम एज बिग वर्ड लाइक अ लिटिल लार्जर फॉन्ट. आप इधर थोड़ा थोड़ा देख सकते हैं, इवन सम पीपल रिटर्न वर्ड्स बिकॉज ऑफ आई टोल्ड ओनली वन वर्ड शुड बी रिटन. ज्यादा तीन वर्ड फोर वर्ड ऐसा लिखा था, दैट्स व्हाई इट हैज नॉट कलेक्टेड द सेम वर्ड्स. ओके, सो अभी देख सकते टेक्नोलॉजी कैन मेक योर क्लास इंटरेस्टिंग, दैट हम अभी देखा था. At least 100 people could get interest to participate in this. It can make the classroom interactive. Main aapka nahi dekh rahe, but still mujhe pata hai 100 people are attending this session. You are interacting with me through this particular word cloud. Hum at least hamara face se thoda happiness hai, because hum kuch bhi kar diya tha. Joyful learning will happen only when you are engaged in the learning process. So kuch kon bhi likha tha pehle, student engagement, right? So aap sabhi answers diya why we need to use technology in our classroom. So we'll just consolidate this with a few more points of very clear thing. First thing is many subjects, many content which we are teaching in the classroom are not able to be visualized by the student. Jyada students ka visualization nahi mil raha, how it looks like, how it will be,
For example, I am born and brought up in like Madurai. Okay. One of the city in Tamil Nadu. I have seen only Meenakshi Amman temple. I have seen only Meenakshi Amman temple in the Madurai. So I know how a temple looks. I have seen some forts. There is no fort like way you have in Jaipur. Meeting. Sorry, just a minute. So when I am in Madurai, I have only seen in my school days and college days, like only the temple. But whenever my social teacher talks about Ajanta, Ellora caves, because so kabhi bhi main cave nahi dekha tha, kaisa imagine karte hain cave ke liye. So visualization mera possible nahi hai because main kabhi bhi experience nahi kiya. So imaginatively experience करने के लिए मैं क्या देखेंगे गूगल से जाके मैं सर्च कर सकते ठीक है सो व्हाट आई विल डू आई एम जस्ट गोइंग टू शो यू हाउ इफ आई एम अ स्टूडेंट व्हाट विल आई डू सो हाउ माय लर्निंग मेक्स अ डिफरेंस व्हेन आई इंटरग्रेट सर्टेन टेक्नोलॉजी अप्रोप्रिएटली फॉर विजुअलाइजेशन ओके सो फॉर एग्जाम्पल इफ आई एम अ स्टूडेंट आई विल जस्ट गो टू गूगल एज अ स्टूडेंट When sir was saying, I get curiosity. Now my social science teacher has said in the cave, there are sculptures, there is all these things in the cave. So I'm now become curious to know how the cave will look like. So I'm just going to Google and trying cave. I get so many caves. So I just go and see the images. This is how usually children learn. They don't go and really search appropriately. Just as a keyword डाल के सर्च करते हैं सो मुझे अभी सोचना पड़ेगा ये अलग तरह केव है ये अलग तरह है ये भी अलग तरह है इधर से ज्यादा डार्क है इधर से लाइट है इधर अंदर कुछ कुछ ड्रॉपलेट्स ऐसा है अजंता एलोरा केव कैसा होगा सो मुझे ये अंडरस्टैंडिंग नहीं आ रहा है सो मैं क्या कर सकते मैं सर्च भी कर सकते अजंता एलोरा केव ऐसा भी मैं सर्च कर सकते ठीक है अभी ज्यादा आ गया सो मुझे देखना पड़ेगा वो ऐसा ही केव है बट इट लुक्स लाइक अ टेम्पल फॉर मी बिकॉज मुझे मेरा एक्सपीरियंस है मैं ऐसा कुछ टेम्पल ही देखा था ये कैसा केव बता रहा है केव मीन्स इट शुड बी रॉक एंड इनसाइड समथिंग ये बिल्डिंग तरह है कैसा केव होता है मीनाक्षी केव बता रही है क्यों टेम्पल नहीं बता रहा है ऐसा ज्यादा स्टूडेंट्स के लिए ना क्वेश्चंस आते हैं सो ये 360 डिग्री से देख मैं सकते पिक्चर्स वीडियो भी देख सकते सो मे बी आई कैन गो फॉर अजंता एलोरा केव्स एंड आई विल गो टू वीडियोस एंड सी बिकॉज ये पिक्चर से मुझे समझ नहीं हो रहे क्या है सो मैं इधर से वीडियो देख सकते वो कैसा होगा सो मेवन जाने के टाइम से मुझे थोड़ा अच्छा अंडरस्टैंड कर सकते राइट सो इफ यू सी हियर एज पर द स्टूडेंट्स एंड द कंटेंट मेरा कंटेंट ऐसा है वो क्लासरूम से बोलने के लिए ज्यादा एक्सपीरियंस विजुअलाइज करना पड़ेगा विजुअलाइज करने के लिए इमेजेस सफिशिएंट नहीं है हमारा वीडियो चाहिए बिकॉज वीडियो एक्चुअली थोड़ा विजुअल फील दे सकते सो वीडियो सर्च करके हमारा क्लासरूम से यूज करना पड़े ठीक है सर ऐसा आप इधर देखेंगे व्हेन वी से दैट टेक्नोलॉजी कैन हेल्प इन विजुअलाइजेशन राइट टेक्नोलॉजी कैन हेल्प इन विजुअलाइजेशन हम ठीक तरीका टेक्नोलॉजी चूज करना पड़ेगा कंटेंट का ऊपर अकॉर्डिंग टू द कंटेंट वी नीड टू चूज अप्रोप्रिएट टेक्नोलॉजी सो दैट दे कैन विजुअलाइज मैं सिंपली इमेज चूज करके अजंता एलोरा टीच करते हैं देन स्टूडेंट्स का विजुअलाइजेशन पूरा नहीं होगा ठीक है सो सेकेंड लेवल विजुअलाइजेशन बेटर कब होगा वीडियो शो करने के लिए वही का ऊपर कैसा होगा सो हम सभी अभी एक्सपीरियंस करते हैं सभी आपका फोन से गूगल आर्ट एंड कल्चर इंस्टॉल कर दीजिए एक ऐप है गूगल आर्ट एंड कल्चर इंस्टॉल कर दीजिए हम इन बिटवीन वो एक्टिविटी करते हैं
ठीक है, आई एम जस्ट टाइपिंग. तो ऐसा ही होगा. गूगल आर्ट एंड कल्चर का ऐप का सिंबल ये टाइप कर दीजिए आपका फोन से, ऐप स्टोर से आपका ये ऐप मिलता है, ये ऐप डाउनलोड करके रख दीजिए. ठीक है, ये एक ऐप डाउनलोड करना है. दूसरा है स्काई व्यू लाइट, ये दोनों ऐप डाउनलोड कर दीजिए आपका मोबाइल से. हम एक्सप्लोर करते हैं थोड़ा बाद. ऐसा एक और ऐप है स्काई व्यू लाइट. ठीक है, मैं आपका ये दोनों नाम दे रहे ये दोनों ऐप सभी आपका मोबाइल से इंस्टॉल करके रख दीजिए. एम आई ऑडिबल टू एवरीवन? गुलशन? यस मैम, यू आर ऑडिबल. सो एवरीवन प्लीज डाउनलोड दिस टू ऐप इन योर मोबाइल. ओके, गूगल आर्ट एंड कल्चर एंड स्काई व्यू लाइट. हम एक्टिविटी करने के लिए मैं टाइम देते हैं अभी, जस्ट इंस्टॉल करने के लिए दे दीजिए. करने के बाद आप लिसन कर दीजिए, देन वी विल एक्सपीरियंस दैट. ओके, आप ऑलरेडी एक्सप्लोर किया, अच्छा है. इफ यू हैव नेवर एक्सपीरियंस, वी विल एक्सपीरियंस दैट. ठीक है, या सो इट्स वेरी इंपॉर्टेंट दैट वी नीड टू विजुअलाइज. सो मैं अभी गूगल आर्ट एंड कल्चर एक्चुअली मैं डेस्कटॉप वर्जन से शो करते हैं फॉर हाउ फॉर वी विल बी एक्सपीरियंसिंग इट, देन आप मोबाइल से एक्सपीरियंस कर सकते हैं. ठीक है, सो ये वेबसाइट भी अवेलेबल है, आपका फोन से भी अवेलेबल है. सो अभी मैं ले लिया था, इधर में क्लिक कर रहे. आई हैव सीन अजंता एलोरा, राइट? सो आई जस्ट वॉन्टेड टू जस्ट सर्च फॉर अजंता केव्स. नाउ you have to open this mobile and same way I am doing, you have to type it. Open the app, in the search only type Ajanta. Aapka aisa jyada aatenge. Just scroll kar do niche. Aapka 23 museum view aatenge. So abhi mera pata hai idhar. Main ek cave select karke andar abhi aa gaya. Theek hai? केव कैसा है, क्या देख रहे हैं केव का अंदर? एक बुद्धा का स्टैंडिंग स्टैचू है. सो हम एक्चुअली ऐसा, एक्चुअली मेरा नेटवर्क थोड़ा दिक्कत हो रहा है. सो यू कैन सी हियर, आई कैन स्क्रॉल, आई कैन रोटेट एंड सी द वे यू स्टैंड इनसाइड द केव एंड रोटेट योरसेल्फ, टर्न योरसेल्फ एंड सी. ये एंट्रेंस है. एंट्रेंस आने के बाद लेफ्ट साइड क्या है, लेफ्ट साइड देख सकते. इधर लेफ्ट साइड स्टैचू से भी ज्यादा पेंटिंग्स है, पिलर्स है. इधर से चेन्स भी डाल दिया था, सो हम अंदर एंटर नहीं हो सकता है. इधर कंप्लीटली इनर आउटर पार्ट का एक एक्चुअली ये चेन डाल के बार कर दिया था, हम अंदर नहीं आ सकते. ठीक है, सो इधर से एक बुद्धा स्टैचू है, स्टैंडिंग बुद्धा स्टैचू. ऊपर भी देख सकते कैसा है सीलिंग. सीलिंग का ऊपर ज्यादा डिफरेंट स्ट्रक्चर है, ऐसा डूम टाइप था, राइट? सो हम दूसरा केव, अभी एक केव से चला गया 19, सो मैं 20th का एक्सप्लोर कर देंगे. नाउ 20th केव क्या होगा, कैसा है? सो वी कैन एक्चुअली टेल द स्टूडेंट नॉट टू जस्ट विजुअलाइज, लाइक नो यू आर गोइंग देयर इन द वर्चुअल मोड and then trying to visualize. Here there is a sitting Buddha. You can explain more also. You can see here the pillars how it was and here the pillars how it is. Here there are rooms also in this cave where they can get inside to see, because there is no barrier here to not to enter. So you can see here there is, you can see from outside that it is at an elevated position. So there is a door for this, there is a window for this room, there are rooms in this room.
So like this, you can give options for students to visualize. How different is from using pictures and this kind of 360 degree videos for teaching about LoRa. Both are technology, right? Both are technology, but it makes a lot of difference in the way the children can be helped to visualize. So hamara technology selection hai, hamara important cheez hai. How do we really select the technology? So when you wanted to select the technology to make your class more interesting or engaging, because engaging collaboration, experience kiya. We were engaging in using technology, we were collaborating, and multimedia bhi use kar sakte because that is what we were showing. Pictures bhi use kar sakte, video bhi use kar sakte, or virtual normal video bhi use kar sakte, 360 video bhi use kar sakte. Kaun sa best? मेरा क्लासरूम एक्सपीरियंस चिल्ड्रन का देने के लिए कौन सा बेस्ट है वो एज अ टीचर आई हैव टू डिसाइड कीपिंग सर्टेन पैरामीटर्स इन व्यू. ठीक है, सो फ्यू थिंग्स विच वी नीड टू कीप इन माइंड व्हाइल वी नीड टू इंटरग्रेट टेक्नोलॉजी इज व्हाट वी आर गोइंग टू लर्न अबाउट. सो व्हेन यू गो हियर द वेरी फर्स्ट थिंग इज वी हैव टू बी वेरी क्लियर अबाउट we have to be very clear about what we are choosing, how am appropriate technologies choose karna hai. Wo appropriate technology choose karne ke liye hum actually select karna padega right technology. Right, so when we go here, like let me show you few points which we have to. I'm sorry, I think I'm clicking on the wrong thing. So we can see here there are few things which we have to clearly think about. One is, do I need really a technology in my classroom? Second is whether my content is requiring a technology to be used, whether this technology will be suitable for my learner. Last point hai, hamara classroom context se ye use hota hai nahi hoga. So for example, आप अभी डिसाइड किया था मेरा क्लासरूम से मैं लैब असेसमेंट क्रिएट करते हैं. यू मस्ट हैव लर्न सम सॉफ्टवेयर्स लाइक काहूत क्विजेस, ऐसा कुछ सॉफ्टवेयर्स है. ठीक है, सो ऑलरेडी आपका फैमिलियर है, ऐसा टूल्स अवेलेबल है, वी कैन यूज इट फॉर अवर क्लासरूम असेसमेंट. आई कैन यूज इट लाइक व्हेन आई एम यूजिंग इन क्लासरूम फॉर मेकिंग इंटरक्टिव असेसमेंट में काहूत यूज कर सकते, क्विजेस यूज कर सकते, कुछ भी यूज कर सकते. बट मेरा क्लासरूम से सभी स्टूडेंट्स का पास मोबाइल भी नहीं है, डेस्कटॉप भी नहीं है, कैसा यूज कर देंगे? मेरा कॉन्टेक्स्ट क्या है? मेरे क्लासरूम से 40 बच्चों है, बट 40 बच्चों का साथ कुछ भी डिवाइस नहीं है, देन कैसा काहूत यूज करेंगे? टीचर का पता है काहूत अच्छा टूल है, अच्छा इंटरैक्टिव होगा, अच्छा एनकेज होगा, मे बी यूज करना चाहिए, बट मेरा क्लास से डिवाइस नहीं है. सो टीचर का पता होना चाहिए, आज मेरा क्लासरूम से मेरा पास एक ही मोबाइल है, मेरा पास एक इंटरैक्टिव बोर्ड है और मेरा पास प्रोजेक्टर है. व्हेन स्टूडेंट डजंट हैव, मेरा ऑल्टरनेटिव क्या है? सो काहूत का टाइप एक्टिविटी होना चाहिए, बट मेरा पास क्या काहूत यूज नहीं कर सकते. द ऑल्टरनेटिव फॉर दैट वुड बी अ टूल कॉल्ड प्लिकर्स. मैं चैट बॉक्स से टाइप किया था. प्लिकर्स एक मोबाइल ऐप है, वो डेस्कटॉप वर्जन भी टीचर्स का होता है, वो असेसमेंट टूल है वेयर यू कैन क्रिएट योर क्वेश्चन. बच्चों कैसा पार्टिसिपेट कर देंगे? बच्चों का पास अभी हम डिसाइड किया ना, बच्चों का पास कुछ डिवाइस नहीं है. सो कैसा ऐसा कोलैबोरेटिव पार्टिसिपेशन कैसा होगा? सो अभी मैं शो कर रहे आपका वेबसाइट से प्लिकर्स का एक कार्ड मिलता है. ठीक है, व्हेन यू गो टू द वेबसाइट प्लिकर कार्ड्स, आप ऐसा चेक कर देंगे ना, आप डायरेक्टली कार्ड मिलता है. सो अभी आपका क्लासरूम से 40 स्टूडेंट है, आप इधर से मिल सकता है दो सेट्स ऑफ कार्ड. स्टैंडर्ड कार्ड है 40 कार्ड्स, बड़ा कार्ड है 63 तक. आपका क्लासरूम 40 स्टूडेंट साइज है, ये आप डाउनलोड कर सकते हैं.
आपका साइज ज्यादा है 63 का डाउनलोड कर सकते हैं। आप ये डाउनलोड करने के टाइम आपका ऐसे इमेजेस भी मिलता है, ठीक है। ये आप एक ही टाइम प्रिंट करके लैमिनेट करके ये एक एक कार्ड अलग अलग कट करके लैमिनेट करके आप रख सकते हैं। सो हार्डली 20 पेजेस प्रिंट आउट लेना है, आप लैमिनेट करना है, एक टाइम आप लैमिनेट करके रखेंगे। सभी क्लास आप कितना क्लासेस टीच कर रहे हैं सभी क्लास का यूज कर सकते, ज्यादा ईयर्स का भी यूज कर सकते। एक ऐसा काम करते हैं, टीचर हैज टू शो द क्वेश्चन इन द बोर्ड एंड टेल ऑप्शंस ए बी सी डी। ईच स्टूडेंट का पास एक कार्ड होगा, स्टूडेंट सोचेंगे मेरा आंसर क्या है, मेरा ऑप्शन सी आंसर है, देन एक्चुअली ये कार्ड रोटेट करके सी ऊपर रख के शो करना पड़ेगा। टीचर विल जस्ट यूज अ मोबाइल वन राउंड, शी विल सी द कार्ड, द फोन ऐप विल रीड द कार्ड इन वन राउंड एंड यू विल गेट answers on your screen like the way the Kahoot or quizzes show the answers. So aisa sabhi tool ke liye hum context compulsory dekhna padega, mera context se ye nahi use hoga, then alternative kya hai. So ek ICT awardee hai Andhra Pradesh Telangana se, so wo school se actually wo school se jyada teachers nahi hai and also she doesn't have any digital technology. सो मैं टीचर है, मेरा पास डिजिटल टेक्नोलॉजी कुछ भी नहीं है, सिस्टम नहीं है, स्टूडेंट्स का पास कंप्यूटर नहीं है, मेरा क्लासरूम से प्रोजेक्टर नहीं है, ऐसा बोल के वो टीचर नहीं बैठा था। व्हाट शी डिड इज शी जस्ट कलेक्टेड व्हेनेवर शी फील्स दैट सम कंटेंट इज वेरी इंपॉर्टेंट टू यूज टेक्नोलॉजी, वो फ्रेंड्स का साथ 5 मोबाइल कलेक्ट करके स्टूडेंट्स का ग्रुप बना के वो एक मोबाइल ग्रुप का एक मोबाइल दिया था, देन उधर से वो कंटेंट शो किया। So if a teacher decides that I will use a technology in my classroom, then मुझे ये चारों सोच के अच्छा से plan कर सकते depending on whatever is available in my classroom. कितना हम technology use कर, ऐसा नहीं है सभी ARVR use करना है, सभी interactive use करना है, ऐसा compulsion नहीं है। आपका classroom से क्या available है, कितना technology use कर सकते हैं, ये फर्स्ट हम एनालाइज करके हमारा कंटेंट का रिलेटेड टेक्नोलॉजी यूज करना पड़ेगा। सो दिस इज अ वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट दैट वी नीड टू कीप इन माइंड व्हेन वी डिसाइड टू यूज टेक्नोलॉजी। सेकेंड थिंग है व्हेन वी प्रिपेयर फॉर इंटीग्रेशन, वी हैव डिसाइडेड दैट आई विल गो फॉर टेक्नोलॉजी बिकॉज ऑल दिस इज गुड, नाउ इट्स अवर इंपॉर्टेंट इज वी नीड टू डिजाइन इट इन एन अप्रोप्रिएट मैनर सो दैट आपका क्लासरूम से ही यूज होता है, ठीक है। सो कंपल्सरी यूज होना पड़ेगा क्लासरूम से। सो क्लासरूम यूज करने के लिए डिजाइन करने के टाइम हम क्या करते हैं, देर आर फ्यू पॉइंट्स विच वी नीड टू कीप इन माइंड वाइल डिजाइनिंग। फर्स्ट चीज है क्या टेक्नोलॉजी यूज कर रहे हैं। सो ऑलरेडी आपका लास्ट 4 डेज ज्यादा टेक्नोलॉजी लर्न किया था, राइट right? सो ये सभी आप ऑलरेडी लर्न किया, देर आर टेक्नोलॉजी लाइक डिजिटल रिसोर्सेज लाइक वीडियो ऑडियो, यू कैन यूज सिमुलेशंस, यू कैन यूज एनिमेशन, इंटरैक्टिव हो सकता है, ऑगमेंटेड रियलिटी, वर्चुअल, इतना डिफरेंट टाइप्स ऑफ कंटेंट है। ये अलावा सॉफ्टवेयर्स भी है, राइट right? ये पूरा डिफरेंट टाइप्स ऑफ कंटेंट है। ये थोड़ा 2-3 सॉफ्टवेयर्स, थोड़ा सॉफ्टवेयर्स इधर से कलेक्ट करके रखा था। एक एक सब्जेक्ट के लिए भी आपका सॉफ्टवेयर है। ऑलरेडी आपका सेशन कल अटेंड किया था सभी, मैथमेटिक्स का कौन सा सॉफ्टवेयर है, साइंस टीचिंग के लिए क्या सॉफ्टवेयर है, अभी एक्चुअली मैं कॉमर्स टीच करना है क्या सॉफ्टवेयर है, ऐसा सभी सॉफ्टवेयर भी अवेलेबल है। ये सॉफ्टवेयर से हम करेक्ट टूल्स सेलेक्ट करना पड़े and also we need to decide how I am going to use technology in my classroom. So ये 4 तरह हम technology classroom से use कर सकते। एक चीज है supplementary way of using it. Supplementary क्या होता है, मैं classroom से अभी आज session ले रहे about ICT pedagogy integration, ठीक है, अभी मैं classroom से आज interaction के लिए मेरा एक presentation use कर रहे, ये प्रेजेंटेशन आई एम यूजिंग इन अ कॉम्प्लीमेंट्री वे, आई एम यूजिंग टेक्नोलॉजी एज अ कॉम्प्लीमेंट्री। व्हाई, आई एम टॉकिंग समथिंग टू मेक इट क्लियर, आई एम यूजिंग दिस इमेज, राइट,
ये मेरा टेक्नोलॉजी है, मेरा मेन चीज है, ये मेरा साथ साथ आ रहे, कॉम्प्लीमेंट कर रहे. बट आप आज आज सेशन का बात, आई कैन गिव यू अ रीडिंग मटेरियल फॉर यू टू अंडरस्टैंड बेटर, देन इट बिकम्स अ कॉम्प्लीमेंट्री वे ऑफ यूजिंग टेक्नोलॉजी. आई कैन शेयर यू सम वीडियो फॉर यू टू वॉच आफ्टर गोइंग टू द आफ्टर द क्लास, फॉर यू टू गो थ्रू, सो दैट यू विल लर्न मोर अबाउट वॉट टूडे वी लर्न, और यू विल लर्न डीपर अबाउट वॉट वी हैव लर्न. सो देन इट बिकम्स अ सप्लीमेंट. अब सभी का पता है वेन यू लैक कैल्शियम इन योर बॉडी, सभी बता देंगे आप थोड़ा सप्लीमेंट्री ले लो, राइट? ये थोड़ा एडिशनल ले लो, सो आपका कुछ भी कम है वो रिप्लेस करते हैं. ये नॉर्मल टर्म है सप्लीमेंट. सिमिलरली हम टेक्नोलॉजी भी सप्लीमेंट टाइप का यूज कर सकते हैं. सेकेंड चीज है, आपका ब्रू परचेज करने के टाइम साथ साथ एक छोटा प्लास्टिक बॉक्स फ्री देते हैं, बिकॉज आप वो ब्रू ड्रॉप बॉक्स से डाल सकते हैं, राइट? So usually when you buy a boost, they give a shaker because you can put the boost, pour your milk, shake and drink. So वो compliment देते हैं. क्यों? आप क्या purchase कर रहे हैं वो use करने के लिए enable कर रहे. So it's an enabler. Complementary if you use technology as complementary, वो enable करते हैं. Technology आप supplementary way से use कर देंगे, वो additional input देते हैं. तीसरा चीज़ है integrate करके use करना. ऐसा पता नहीं वो सेग्रीगेटेड है, बट साथ साथ जाते हैं, राइट? अभी मैं अभी यूज कर रही एक प्रेजेंटेशन मेरा कंप्लीट सेशन का साथ. अब हम मेंटीमीटर यूज किया ना, सॉरी ये पैडलेट का एक्टिविटी किया, वो पैडलेट एक्टिविटी अभी मैं इंटीग्रेटेड है मेरा सेशन का साथ. व्हाट आई एम स्पीकिंग इट इज ऑल्सो कमिंग इन माई क्लास. अदर ऑप्शन है इन्फ्यूज. वो इन्फ्यूज क्या होगा कल एक्चुअली, जस्ट गिव मी अ मिनट. सॉरी, सो आप इन्फ्यूज्ड वे एक्चुअली अभी कल आप सभी जियोजीब्रा स्टेलेरियम ऐसा सॉफ्टवेयर देखा था कल, वो पूरा सॉफ्टवेयर इन्फ्यूज लेवल ऑफ टेक्नोलॉजी है. सो हम डिसाइड करना पड़ेगा मैं टेक्नोलॉजी क्लासरूम से यूज करने के टाइम कैसा यूज होता है. ये फर्स्ट टू लेवल सप्लीमेंट्री एंड कॉम्प्लीमेंट्री लेवल हम यूज करते हैं, वो एक्चुअली हमारा एनेबल करते हैं. बट इंटरग्रेटेड एंड इन्फ्यूज लेवल से हम टेक्नोलॉजी यूज करते हैं, हमारा एजुकेशन टाइप का वो ट्रांसफॉर्म करते हैं. सो वी नीड टू स्लोली मूव फ्रॉम सप्लीमेंट्री लेवल टू इन्फ्यूज लेवल. आज हम सप्लीमेंट्री लेवल से हो सकता है हम जाना चाहे. सो हम आईसीटी पेडागॉजी इंटीग्रेशन डिसाइड करने के बाद, डिजाइन करने के टाइम हम सोचना पड़ेगा व्हाट डू दे नो अर्लियर एंड बाय यूजिंग टेक्नोलॉजी व्हाट एम आई गोइंग टू अचीव, राइट? सेकेंड थिंग, मेरा इंटरैक्शनल मटेरियल्स, इंस्ट्रक्शनल मटेरियल्स वैरायटी होना चाहिए. डिसाइड करना पड़ेगा मेरा इंस्ट्रक्शनल मटेरियल्स कौन सा वे से यूज कर रहे हैं, वो भी हमें डिसाइड करना पड़ेगा. एंड कंटेंट प्रेजेंटेशन भी वी हैव टू मेक इट इन अ ब्लेंडेड मोड. हम क्या क्या ब्लेंड कर सकते हैं, हम ब्लेंड कर सकते हैं रिसोर्स पर्सन. ऐसा नहीं है मैं ही एक ही टीचर है मैं सभी बात करेंगे. सो हम दो तीन पर्सन ग्रुप टीचिंग कर सकते हैं, पियर टीचिंग कर सकते हैं, और एक्चुअली ना इंटरक्टिव वे से दो पीपल दूसरा प्लेस से कनेक्ट करके कर सकते हैं, और दो पीपल शेयर कर से भी कर सकते हैं. एक वीडियो, एक रीडिंग मटेरियल, एक एक्टिविटी भी ब्लेंड करना है. आप मैथ्स टीच कर रहे हैं क्लासरूम से, राइट? फॉर एग्जांपल, इफ यू आर टीचिंग मैथ्स इन योर क्लास, but you are asking them to play a game on TuxMath, it is not about competency in addition they are improving, but while playing games they are also learning skills of decision making, they are also playing games and applying critical thinking. So ye bhi competency se add hota hai. So other than curricular competencies, there are competencies which are other competencies also can be blended when you use technology. So transaction mode se bhi blend kar sakte, and hamara learning outcomes se bhi
ब्लेंड कर सकते, मेथड से भी ब्लेंड कर सकते. सो हम एक्चुअली इंस्ट्रक्शनल डिजाइन करने के टाइम हम क्या करना है, ब्लेंडेड अप्रोच सोचना पड़ेगा. मैं थोड़ा ब्लेंडेड अप्रोच का ऊपर भी ज़्यादा बोल देंगे. एंड वी ऑल्सो शुड एनेबल लर्नर्स पार्टिसिपेशन. ये सभी हमारा थॉट प्रोसेस से होना चाहिए व्हेन वी डिज़ाइन दी आईसीटी पैडागॉजी इंटेग्रेशन. अभी एक वेरी इंपॉर्टेंट चीज़ है टू रियली इंटेग्रेट, हम सभी ऐसा नॉलेज एनेबल करना है. वी हैव टू इम्प्रूव आवर अर्लियर टीपीए सी के ऐसा ही लर्न किया था. अभी ये एडवांस्ड वर्जन है TPCLX. TPCLX मीन्स क्या है, ये आप सभी का पता है, सब्जेक्ट राइट. फर्स्ट है डिसिप्लिनरी नॉलेज, कंटेंट नॉलेज सभी का ऑलरेडी है बिकॉज हम मास्टर डिग्री कर दिया, बैचलर डिग्री कर दिया, हमारा सब्जेक्ट नॉलेज हमारा पास है. पेडागॉजी नॉलेज इज ऑल्सो है हमारा पास बिकॉज वी हैव ऑल डन बीएड और एमएड और समथिंग लाइक दैट. सो साइकोलॉजी नॉलेज भी है हमारा, एजुकेशन साइकोलॉजी हम लर्न किया था. सो हमारा लर्नर्स का ऊपर ज़्यादा पता है, लर्नर्स का कॉग्निटिव डेवलपमेंट कैसा होगा, कौन सा एज से कैसा होता है, कौन सा एज से कैसा डेवलपमेंट होगा, फिजिकल डेवलपमेंट कितना होता है, इमोशनल कैसा होता है, सभी हमारा पता है बिकॉज वी हैव लर्नड इट, वी हैव एक्सपीरियंस्ड इट. हमारा एजुकेशनल सोशियोलॉजी दैट इज कॉन्टेक्स्ट भी हमारा पता है. कॉन्टेक्स्ट क्या है, कौन सा बैकग्राउंड से स्टूडेंट्स आ रहे हैं, वेदर स्टूडेंट्स का पास डिजिटल है, डिजिटल यूसेज है, और एक्चुअली ये हमारा ये कॉन्टेक्स्ट है, अवेलेबिलिटी क्या है, कौन सा हमारा कल्चर एक्सेप्ट कर देंगे, कौन सा नहीं एक्सेप्ट कर देंगे, ये पूरा अवेयरनेस हमारा पास ऑलरेडी है. एक ही नया चीज़ है एजुकेशन टेक्नोलॉजी. अभी एजुकेशन टेक्नोलॉजी भी हमारा बीएड कोर्सेज से इन सर्विस ट्रेनिंग से इंटीग्रेटेड है. बट मेन चीज़ क्या है, ये अलग अलग हमारा सभी नॉलेज हमारा मिल गया, बट हम अभी प्रैक्टिस करना पड़ेगा ये साथ अप्लाई करने के लिए. मैं एक कंटेंट लेने के टाइम, इफ आई एम गोइंग टू टीच टुडे मैप्स इन आवर माय क्लासरूम और अबाउट लाइक दिल्ली इज द कैपिटल ऑफ, इन माय सोशल साइंस क्लास आई वांट टू टॉक अबाउट दिल्ली एज अ प्लेस और आई वांट टू टॉक अबाउट वेरियस स्टेट एंड इट्स कैपिटल्स. सो मुझे सोचना पड़ेगा ये कंटेंट के कंटेंट में कैसा टीच कर देंगे, कौन सा मेथड यूज कर देंगे. सो मैं मेथड डिस्कस करने के बाद ये मेथड हाउ वी विल डिसाइड, वी विल थिंक व्हिच लेवल ऑफ स्टूडेंट दे आर, देन ओनली यूजुअली दिस इज व्हाट वी डू इन आवर लेसन प्लान. हमारा नॉर्मल क्लासरूम टेक्नोलॉजी यूज नहीं, यू फॉरगेट टेक्नोलॉजी, इवन देन हम सभी अप्लाई करते हैं नॉर्मली हमारा क्लास है. बट एक ही चीज आना पड़ेगा टेक्नोलॉजी यूज करने के टाइम, वी नीड टू थिंक अबाउट व्हेन आई यूज टेक्नोलॉजी वेदर इट इज सूटेबल टू द लर्नर्स, whether it is suitable to the age group of the learner. For example, I am using this AR content, augmented reality content and virtual content. If you are using virtual content to children of class 2, class 3, ab jyada cautious hona chahiye because students of class 2 and class 3 as per Piaget's theory cannot understand the virtual world. Right? हमारा पियाजे का थ्योरी लर्न किया था. एट दैट लेवल हाउ कैन अ चिल्ड्रन अंडरस्टैंड, मे बी दे विल गेट एक्साइटेड व्हेन वी यूज ऑगमेंटेड रियलिटी एंड वर्चुअल रियलिटी. स्टूडेंट्स विल गेट एक्साइटेड, इट लुक्स लाइक चिल्ड्रन हैव लर्नड बट दे हैव नॉट रियली लर्नड, दे मे इमिटेट. फॉर एग्जाम्पल हम सभी पता है देर आर मेनी पेरेंट्स इन दिस प्रोग्राम एंड यू मस्ट बी वॉचिंग इन योर क्लासरूम ऑल्सो. मेनी टाइम्स वी सी मेरा बच्चों 6 months ओल्ड है बट इतना पता है मोबाइल से, टेक्नोलॉजी से भी है, 6 months बेबी का क्या पता है रियली. बट वी आर सो हैप्पी टू बी वेरी प्राउड ऑफ पेरेंट्स टू टेल मेरा 6 months बच्चों भी इतना अच्छा मोबाइल ऑपरेट करते हैं. शी नोज हाउ टू वॉच यूट्यूब, शी नोज हाउ टू डू दैट, ही नोज टू डू दिस, ही प्लेस बाय हिमसेल्फ. इतना प्राउडली हम बात करेंगे बट एक्चुअली सोचना पड़ेगा, रियली हैव द चाइल्ड लर्न टू यूज यूट्यूब or child does learn to imitate how you used YouTube. Hum thoda acha se observe karte hain, jyada researchers bhi tha. When you observe, children has not learned to use, children has imitated to use. So they have started seeing
seeing you scrolling your finger, right? So they have also started scrolling. So the way we daily children observe parents and imitate in the normal life, while using technology also they imitate. Kya hota hai normal life? If parents are doing some wrong practice also, they imitate. Not only the good practice, sometimes they imitate the wrong things also. Similarly, while they technology, without knowing, they may go wrong in understanding. Jada bacho value system, when we discuss about, we can see they must have observed parents, elders in the family to use certain wrong words. When we wanted to correct them, wo already practice ho gaya. Dikkat hoga, change karne ke liye. Parents doesn't want to teach them wrong words, but unknowingly, kuch galat cheez learn kiya. सिमिलरली हम टेक्नोलॉजी एक्सपोजर का वजह भी ज्यादा रॉन्गली लर्न कर सकते इमिटेशन का ऊपर ठीक है सो हम रियली सोचना पड़ेगा क्या हमारा स्टूडेंट्स का शो करना है हमारा स्टूडेंट्स के ठीक होगा नहीं होगा हम कंपल्सरी शोज करना पड़ेगा सो कैन वी टेक वन और टू मिनट आपका सभी मोबाइल से गूगल आर्ट एंड कल्चर एंड क्या हो गया ये भी सॉरी स्काई व्यू लाइट भी इंस्टॉल किया था यू कैन चूज एनी वन ऑफ इट फॉर यू फॉर दैट प्रैक्टिस नाउ स्काई व्यू लाइट हम यूज कर देंगे बिकॉज आई हैव यूज शोन यू दस गूगल आर्ट एंड कल्चर यू कैन एक्सप्लोर लेटर सभी स्काई व्यू आपका प्लेस से सभी उठा सकते थोड़ा छोड़ दो थोड़ा कैमरा यू कैन स्टैंड अप फ्रॉम योर प्लेस कीप योर कैमरा ओपन ओके नो प्रॉब्लम विल नॉट माइंड Get up from your place. थोड़ा movement भी चाहिए ज्यादा एक घंटे का बाद आप बैठ रहे सो गेट अप फ्रॉम योर प्लेस ओपन स्काई व्यू लाइट थोड़ा 360 डिग्री से आपका मोबाइल टर्न करके आप सराउंड करके वॉच कर दीजिए क्या ऑब्जर्व कर रहे एवरी वन शुड गेट अप फ्रॉम योर प्लेस सो दिस इज फॉर यू टू मेक सम फिजिकल मूवमेंट ऑल्सो वेन यू आर इन ऑनलाइन सेशंस एंड वेन यू वॉन्ट इट teachers students to use in technology you should give a break for their physical monotony as well so thoda stand up karke idhar udhar thoda dekh dijiye roll kar dijiye aapka eyes upar dekh dijiye niche dekh dijiye At least one round of 360 you see and then commence it. You can type in the chat box what you are observing. Whoever likes the experience can give a thumbs up in your virtual mode. आपका पसंद है थम्स अप दे दीजिए आपका पसंद नहीं है थम्स डाउन दे दीजिए वर्चुअली देना है ठीक है थम्स अप चैट बॉक्स से नहीं आपका एक्चुअली आपका रिएक्शंस देने के लिए एक बटन है सो वो यूज करने के लिए लर्न करना पड़ेगा आप जूम से ही एक रिएक्शन टूल है उधर से थम्स अप देना थम्स डाउन भी दे सकते हैं आपका पसंद नहीं है थम्स डाउन भी दे सकते लास्ट वन मिनट सो व्हाट डिड यू ऑब्जर्व यू कैन राइट इट इन द चैट बॉक्स You give thumbs up if you like it. Give thumbs up in the reaction, and if whatever you have observed, write it in the chat box.
Okay. So, Sabika, Abhi, I can at least see from all your expressions that most of you liked the way you can explore like this, right? Am I correct? Many of you are nodding your heads. So I take it like we all like to really use technology, but if it is not properly integrated using this knowledge, it will not be effective. Okay. So maybe like the way we have used the Skyview now, you can choose appropriate apps for your classroom. There are n number of apps for aapka digestive system show karna hai, nervous system show karna hai. According to the level of the students, you can choose the technology and integrate into the classroom. But when you integrate technology, always we should think that we should have embodied learning. What does embodied learning mean? Aapka physical, cognitive, emotional, tino integrate hona chahe. Theek hai? So main ek do cheez actually aapka example, ye pura video is already net se available hu. Okay, but I'm just, I put the link here for me to just show you. So you can watch this video. Short videos. I'm going to scroll and show you. Okay, not the whole video. What I'm just doing is, I'm just copying this link and putting for your putting in your thing. So I'm just putting in your this all. I'll give you all the four links for you so that you can watch the complete video. But I just wanted to just show you a glimpse of these videos where which I wanted to explain. Okay, here you can see the students. They are integrating robotics in their classroom. Okay, it's not learning robotics, but they are using this in a Max classroom. We are teaching now, we think like NEP recommended coding, so hum coding karna hai, robotic bata diya, robotic karna hai. Aisa nahi hai, students robotic and coding use karna. But kya learn karna hai, aap idhar dekh sakte, students kaisa programming kar rahe. They are actually applying computational thinking idhar, but in a Max class. इधर आप देख सकते हैं कोडिंग कर रहे हैं रोबोटिक्स से इंटरग्रेट करके फिजिकली प्ले कर रहे हैं दे आर फिजिकली इन्वॉल्व कॉग्निटिवली दे हैव प्रेड एंड दे अप्रिशिएट व्हेन इट वर्क्स दे अप्रिशिएट देयर इज एक्सप्रेशंस सो सभी एक्चुअली इंटीग्रेटेड दिस इज व्हाट वी कॉल्ड एम्बॉडीड लर्निंग ओके तो मैं दूसरा एग्जाम्पल भी शो कर देंगे सो दीज आर सम ऑफ द एग्जाम्पल्स फॉर एम्बॉडीड लर्निंग सम इंटरक्टिव चीज हम बोर्ड से यूज कर देंगे ना सो हाउ इट कैन बी इंटरग्रेटेड फिजिकल थोड़ा टाइम लगेंगे इंडिया से ये सभी आने के लिए बट अभी शुरू हो गया ये एक्चुअली इन G20 ऑल्सो सम स्टेट शोड दिस So it's the students are participating, but you can see it's not just technology. Physically also they are involved. If a video actually abroad se published kiya ek research university, so I have taken. But we have seen this implemented now in India also. During G20, some of the stage showcased this how they have developed for foundational learning, foundation literacy and numeracy. Aisa activity bana diya tha. डिजिटल स्क्रीन का एक्चुअली प्रोजेक्टर का वजह वी यूजुअली प्रोजेक्ट ऑन द स्क्रीन एंड टेल देम टू डू द टच स्क्रीन सेम थिंग दैट इज प्रोजेक्टेड ऑन द फ्लोर एंड इंस्टेड ऑफ टचिंग दे आर जंपिंग एंड टचिंग दैट्स ऑल इज द डिफरेंस ये हम आराम से कर सकते हैं हमारा क्लासरूम से राइट ओनली ओवरहेड प्रोजेक्टर नीचे चाहिए इंस्टेड ऑफ ऑन द वॉल सो अभी टीचर स्टूडेंट सम स्कूल्स हैव स्टार्टेड ट्राइंग दिस सो ऐसा भी हम इन्वॉल्व कर सकते फिजिकली टीचर स्टूडेंट्स का तीसरा चीज है ये भी एक्चुअली वी आर क्लासरूम कैसा दिस मेनी पीपल हैव वॉच्ड व्हेन वी यूज वी आर इन आर क्लासरूम ऑटोमेटिकली दे आर फिजिकली
they are cognitively as well as they are integrated in the classroom. I'll share this four videos. I'm not going to show everything because you must have seen this, but I'll share four videos within the WhatsApp group so that you can watch the complete video to understand. So hum classroom se integrate karne ke time. Zaruri cheez hai technology use karne ke time. When you develop the technology integration plan, we need to think physical, cognitive, and emotional has to be integrated. And मैं blended learning का ऊपर बता दिया था, हम blend करना पड़ेगा. Blending could be of many types. ऐसा नहीं है online offline blend करना है, वही है blended learning. Blended learning का ज़्यादा models है, but आप ज़्यादा इतना theoretical understanding compulsory नहीं है, आप ज़्यादा learn करना है. एक अलग अच्छा से book है, आप read कर सकते हैं, but minimum things में बोलना है ऐसा different models of blended learning है. ऐसा rotational model होता है, like एक time you rotate, like there are rotation model also, different model. आप एक दिन का lab से आतेंगे, एक दिन classroom से show करेंगे projector का ऊपर. So you are changing the location. That is called as station rotation model. मेरा technology एक दिन lab से individual systems से students बैठे करेंगे, then एक दिन से मेरा classroom से teacher board से interactive board से show कर रहे, और the teacher is showing through the screen, और through the smart TV. So like that also we can models where you have, you blend synchronous and asynchronous. For example, during pandemic time, all of us were sending the link for the video in WhatsApp, which is asynchronous way of using technology. And we also connected through Zoom or Google Meet. That is synchronous way of using technology. So during pandemic, many teachers used a blended approach. अब सभी यूज किया था, बट हम आइडेंटिफाई नहीं किया मैं ब्लेंडर कर रहे. हम सभी सोचा मैं ऑनलाइन कर रहे बिकॉज सभी ऑनलाइन चल रहे, बट ऑनलाइन से भी ब्लेंडर कर सकते सिंक्रोनस एज वेल एज असिंक्रोनस. आप ऑनलाइन से ही स्टेशन रोटेशन कर सकते. सो लाइक दिस वी कैन थिंक लर्न अबाउट एज नाउ वी आर ऑल SRGs, थोड़ा ज्यादा आगे लर्न करना है. अब ब्लेंडर लर्निंग के ऊपर अच्छा से लर्न करना, एक अच्छा कोर्स भी है. ये 4 weeks का कोर्स है, शॉर्ट कोर्स है, कॉमनवेल्थ ऑफ लर्निंग रन कर रहे, वो भी कर दीजिए. आपका ज्यादा अच्छा अंडरस्टैंडिंग आते हैं टेक्नोलॉजी यूज करने के टाइम कैसा ब्लेंडर अप्रोच फॉलो कर सकते. एंड आपका एक अच्छा बुक भी है, वो भी रीड कर सकते. वेरी सिंपल इंग्लिश से एग्जाम्पल का साथ है, वो आपका हेल्प कर देंगे. सो हमारा क्लासरूम से ICT पेडागॉजी इंटीग्रेशन करने के टाइम दो चीज वेरी इंपॉर्टेंट है. हम फिजिकल इमोशन, फिजिकल कॉग्निटिव एंड साइकोलॉजिकल एस्पेक्ट्स एम्बेड करना चाहिए. सो एम्बॉडीड लर्निंग होना चाहिए. सेकेंड थिंग, हम वैरायटी ऑफ ब्लेंडर लर्निंग करना पड़ेगा. ये दोनों करने के लिए हम हमारा नॉलेज सभी ये एस्पेक्ट से इम्प्रूव करना चाहिए. इफ वी आर एबल टू डू दिस, वी विल बी एबल टू इम्प्लीमेंट टेक्नोलॉजी इंटीग्रेशन इन अ बेटर वे. बट आप टेक्नोलॉजी इंटीग्रेशन इम्प्लीमेंट करने के टाइम एटलीस्ट ट्राई आउट करना है, थोड़ा क्लासरूम से एक्शन रिसर्च करना चाहिए. मेरा एफर्ट्स ठीक चल रहे, नहीं चल रहे, कौन सा ठीक नहीं चल रहे, क्यों ठीक नहीं चल रहे, थोड़ा आपका लेवल से थोड़ा एक्शन रिसर्च करना पड़ेगा. चेक कर दो मेरा क्लासरूम टेक्नोलॉजी यूज करने के बाद कुछ इम्पैक्ट हुआ, पॉजिटिव इम्पैक्ट है और नेगेटिव हो गया, कुछ भी कल रहे. बेस्ड ऑन दैट आप बिल्ड करना पड़ेगा आपका एक्सपीरियंस का ऊपर. हमारा डेली ऐसा ट्रेनिंग सेशंस नहीं मिलता है, बट हम इम्प्लीमेंट करने के टाइम से ये वी हैव टू डू दिस सिस्टमैटिकली, सो दैट डे बाय डे वी विल बिकम एक्सपर्ट इन टेक्नोलॉजी इंटीग्रेशन इन द क्लासरूम. ठीक है, फाइनल चीज है, हम इवैल्यूएट भी करना है. यूजुअली हम इवैल्यूएट करते हैं ओनली लर्निंग में. टेक्नोलॉजी यूज करने के बाद स्टूडेंट का मार्क्स बड़ा हो गया, बट हम स्टूडेंट्स का रिएक्शन क्या है, स्टूडेंट्स का पसंद आ गया, स्टूडेंट्स का पसंद नहीं है, स्टूडेंट्स ये लाइक कर रहे हैं और स्टूडेंट्स यही से इन्वॉल्व है, ये टेक्नोलॉजी यूज करने के बच्चे स्टूडेंट्स डल हो गया, वो भी हम इवैल्यूएट करना चाहिए. स्टूडेंट्स का बिहेवियर भी इवैल्यूएट करना. हम ज़्यादा क्लासरूम से टेक्नोलॉजी यूज करने के वजह स्टूडेंट्स अडिक्ट नहीं होना चाहिए. ज़्यादा टाइम अभी कंप्लेंट्स आ रहे हैं चाइल्ड लाइन से, टीचर्स ज़्यादा टेक्नोलॉजी एक्सपोजर देने के वजह स्टूडेंट्स एडिक्टेड था. सो एडिक्टेड होते हैं देन कैसे हम टेक्नोलॉजी का ऊपर कंट्रोल करना पड़ेगा,
को भी हम देखना चाहें. सो ऑल दिस ओनली विल रिजल्ट इन अ बेटर इफेक्टिव टेक्नोलॉजी इंटीग्रेशन. ये हम सब ध्यान रखना पड़ेगा. एंड व्हेन वी यूज टेक्नोलॉजी इन आवर क्लासरूम, हम लास्ट चीज हमारा माइंड से होना चाहिए. टेक्नोलॉजी का ये डबल सोर्डेड है. सो हम एक्चुअली कुछ भी टेक्नोलॉजी फिजिकली हार्म कर सकते हैं, हम यूज ज्यादा नहीं यूज करना. बिकॉज कुछ भी टेक्नोलॉजी ज्यादा यूज है फिजिकल इम्पैक्ट होगा, आई स्ट्रेन हो सकता है और इवन देयर अटेंशन लॉस हो सकता है, इमोशनल ब्लॉकेज हो सकता है. सो फिजिकली और मेंटली और कॉग्निटिवली, सो एनी वे एनी डेवलपमेंट शुड नॉट बी हिंडर्ड बिकॉज ऑफ आवर यूज ऑफ टेक्नोलॉजी. हम याद रखना पड़ेगा कुछ भी हार्मफुल कंटेंट हम नहीं देना चाहिए. सो हम सोचना पड़ेगा, हम कंटेंट देने के टाइम फर्स्ट हम देखना चाहिए कंटेंट येगी से कुछ इनडायरेक्टली नेगेटिव चीज कुछ होता है नहीं होगा, ऐसा चेक करना पड़ेगा. एंड वी शुड नेवर रिप्लेस लर्निंग बाय एक्टिविटीज विद टेक्नोलॉजी. किधर किधर फिजिकल एक्टिविटी कर सकते वो फर्स्ट प्रायोरिटी से देना पड़ेगा. ओनली व्हेन फिजिकल एक्टिविटी इज नॉट पॉसिबल डिजिटल एक्टिविटीज शुड बी यूज. सो हम फिजिकल एज वेल एज डिजिटल का proper blend karna hai so that it will be positive for the student. So I'll stop here. Next 5 minutes we'll take up the question. Ma'am. Yes, sir. Use of sky view was not discussed properly. Sorry, sir. Use of sky view app. Huh. Was not discussed properly. Please tell something about the use of Skyview. I have told you to use it to just give the experience. Like aap abhi visualize kar diya na. Yes. Ek cheez yes, hai. Ma'am. Yes. You were able to visualize. Was it a good app? Is it good to use in our classroom? Yes. Yes, ma'am. Sure. Kaun sa level se use kar sakte hai? It can be used from third or fourth standard, I think, because it shows various constellations, stars, and positions of various celestial bodies. So we can use it for interactive learning with students of standard 3 and 4, and also. Okay. For higher levels, because when we tap on any star, we can see its description. We can learn so many content things about... Content-wise, this app is giving a kind of a visualization, right? Yeah, ma'am. So we can use this app. But aap thoda sochna padega when we use this for smaller kids. Hum thoda cautiously use karna hai because students cannot understand which is real and which is virtual. Yeah. Right? So yeah. Students ka aisa, when we use such apps which is completely virtual, hum students ka batana chahiye ye real nahi hai. Many students doesn't understand virtual part. That is why they get into PUBG. Like there are so many games in which they think that though they are all virtual, they get think that it is real and then they get lost in it. So when we start teaching using such virtual content in class 3 onwards, students doesn't understand that you are using to visualize the content. They will understand in another way also that amara teacher ye encourage kar rahe hai virtual se kuch bhi karne ke liye encourage kar rahe. So wo wrongly jaane ke liye bhi mauka hum hi create kar. So the point why I wanted to show this is like though content wise there are apps which are very good, hum students ka level ka upar hum thoda bhi sochna padega. So main ek example always
Angel ma'am, there is some network issue from your side, I guess. Yes, we are checking. So when this was used to class 2 student, hello. Gulshan, am I audible now? Ma'am, Abhi, you are audible now. Sir, am I audible? Can anyone confirm? Yes, ma'am, you are audible. Sorry, sorry. Thank you. So when the two class student they used, child came back and said, sir, aapka, when I used your phone to see a picture, it came alive. So can I take your phone to see my grandmother's picture, which is hanging on the wall, so that my grandmother is dead, she can come alive. So as a misconception bhi ho sakta hai, as a AR VR use karne ke time. So main actually aapka just experience dene ke liye bola tha ye app install karne ke liye. Aisa jyada acha app hai. Aisa nahi, we should not use it. बट हम कॉशियसली यूज करना, क्या बोलना है क्या नहीं बोलना है, कैसा अवेयरनेस क्रिएट करना है वर्चुअल कंटेंट यूज करने के टाइम, वो जरूरी है. ठीक है सर. प्रेजी इज नॉट फ्री. प्रेजी अलाउज यू टू यूज फॉर सम एक्सटेंड एंड यू नीड टू रजिस्टर योर सेल्फ एज अ टीचर, देन इट अलाउज टू सम एक्सटेंड फ्री. ये फ्रीमियम टूल है. कुछ कुछ टूल्स फ्रीमियम है. फ्रीमियम एक्चुअली सभी फ्रीली यूज नहीं कर सकते, एक दो टाइम यूज कर सकते. बट ऐसा कैसा मैं टूल यूज कर दिया प्रेजी, एक्चुअली एक और ऑफलाइन फ्री एंड ओपन सोर्स टूल है, सोजी है. सोजी यूज करके आप ऐसा इंटरैक्टिव प्रेजेंटेशन क्रिएट कर सकते. एनी अदर क्वेश्चंस? मैम एनी अदर क्वेश्चन? हेलो मैम, आजकल ऐसा देखा. हेलो, पहले जब हम लोग बच्चों के साथ इंटरेक्ट करते थे, बच्चों के बिहेवियर से ये पता चलता था कि वो किस सोसाइटी से आ रहा है, कई बार उसके लैंग्वेज कुछ बात करने के. लेकिन आज टेक्नोलॉजी के जमाने में जब बच्चों के बिहेवियर और उनके बात करने के स्टाइल वगैरह देखते, तो कहीं ना कहीं ऐसा लगता है कि मोबाइल में वो किस तरह की चीजें देख रहा है. कई बार उसके बात करने के तरीके, उसके ढंग से, तो ये बहुत ज्यादा मतलब इफेक्टिव हो जाता है. लेकिन उसका इस्तेमाल हो सकता है कि बच्चे मोबाइल पे किस तरह के वीडियो देख रहे हैं और उसमें जिस तरह के लैंग्वेज का इस्तेमाल हो रहा है, तो बच्चे का उसी ढंग से बिहेवियर और उसी ढंग से उसके बोलने चालने के ढंग में भी परिवर्तन आता है. तो आईसीटी के इस्तेमाल में हमें इसे बहुत ही का यूज उस वे से देखना पड़ेगा कि क्या नीडेड है. और हमें ऐसे ही सिर्फ आईसीटी इस्तेमाल करने के लिए आईसीटी का यूज नहीं करना है. सर यू आर वेरी राइट. सो जस्ट एक मिनट दे दीजिए सर. आई थिंक लाइक आई एम ऑडिबल, एट लीस्ट माई वॉइस इज देयर. यस मैम. सम नेटवर्क इन माई डेस्कटॉप. सॉरी सर, एज यू आर सेड, यू आर वेरी करेक्ट. Because like no, right now, because of the technology intervention, the role of teacher has to be more cautious than the earlier. But one thing is that because aisa double sword hota hai, so we cannot avoid also. Jyada teachers aisa soch rahe, like better I don't use technology, why I should put myself in trouble.
इतना रिस्क फैक्टर से क्यों मैं इम्प्लीमेंट करना है, सो बेटर आई विल गो फॉर द नॉर्मल टीचिंग. बट आप अवॉइड नहीं कर सकते, स्टूडेंट का टेक्नोलॉजी एक्सपोजर इज नॉट अवॉइडेबल. ठीक है, हमारा एक्सपोजर भी अनअवॉइडेबल है. सो इन दैट सिचुएशन हम एक्चुअली अवेयरनेस क्रिएट करना है स्टूडेंट्स का आगे से, स्टार्टिंग से ही, सो दैट दे विल बी एबल टू करेक्ट देमसेल्फ. ये टेक्नोलॉजी का ऊपर नहीं है सर, अभी ज्यादा सिस्टम चेंज हो गया. अभी पहले वैल्यूज है हमारा, फैमिली बेस्ड वैल्यूज था. आज फैमिली का ऊपर चिल्ड्रन वैल्यू लर्न कर रहे हैं और पीयर का ऊपर वैल्यू डिसाइड कर, राइट. आज का सोसाइटी ज्यादा इन्फ्लुएंस कर रहे दैन फैमिली. पहले था फैमिली ज्यादा इन्फ्लुएंस किया था, हम डिसाइड कर सकते ऐसा फैमिली है, सो फर्स्ट ऐसा आ गया था. बट अभी कुछ नहीं है. सजेस्ट देयर इज वन क्वेश्चन मैडम. आपने इतना बढ़िया प्रेजेंटेशन दिया. यू आर टॉकिंग बट योर ऑडियो इज म्यूटेड. श्रीकांत जी एक मिनट वेट कर दीजिए. ओके मे आई स्पीक मैम. या आपने इतना अच्छा प्रेजेंटेशन दिया मैडम, आप इतने बहुत सारे चीजों के बारे में बतलाया, लेकिन जिस प्रेजेंटेशन का डिस्प्ले आपके द्वारा किया गया prezi.com, इसके बारे में आप नहीं बतलाए मैम कि ये कैसे करना है नहीं करना है. जबकि ये दिख रहा था कि आप जिस तरह हम लोग गूगल मैप पे कोई सी चीज का नक्शा ढूंढ रहे हैं तो स्टेट, फिर उसको जैसे जैसे जूम करते थे तो उसके अंदर में दिख रहा है, फिर वो जो मेन कंटेंट के बाद जो है जो सब कंटेंट होता है वो दिख जाता था, ये आपने कैसे किया मैम? सर ये एक ही टूल है, बट एक्चुअली मैं इस प्रेजी का ऊपर बताने के लिए कुछ ज्यादा नहीं सोचा था, बिकॉज आज ये एक ही टूल में यूज किया. ऐसा ज्यादा अच्छा टूल्स है आपका प्रेजेंटेशन इम्प्रूव करने के लिए, बिकॉज हम पावर पॉइंट यूज कर देंगे ना, जस्ट स्टैटिक डिस्प्ले होता है. बट आज मैं प्रेजी वॉन्टेडली यूज करते हैं यूजली ऑनलाइन ट्रेनिंग से, बिकॉज वो इंटरक्टिव होता है, सो पार्टिसिपेंट्स का अट्रैक्ट करते हैं. सो ऐसा टूल का ऊपर आप मालूम होना चाहिए. मैं तो दो लिंक देते हैं. CIT is conducting regular. आप 5 दिन आप ट्रेनिंग आ गया, ये 5 दिन से ज्यादा टूल्स आपका बोल नहीं सकते, इन डिटेल भी बोल नहीं सकते, ऐसा नाम ही बोल सकते. सो वी आर कंडक्टिंग रेगुलरली ट्रेनिंग एंड वेबिनार ऑन एवरी डे 4 to 5 PM. ठीक है, मंडे एवरी फर्स्ट वीक ऑफ द मंथ वी हैव साइबर सेफ्टी ट्रेनिंग. आप 5 आवर्स है, 4 to 5 PM मैंडेट नहीं है, ऑनलाइन से अटेंड करना है. इवन वेन एवर यू आर फ्री यू कैन वॉच द वीडियो and attend the certificate at the assessment at the end and get certified. So ye 5 hour ka short training series hai. Every first week cyber safety ka upar hota hai, every second week NEP ka recommendations ka upar hota hai. Theek hai, and every aaj abhi this week is second week, so abhi last 5 days till today the training is going on how digital technology can be used for children with special needs. सो एवरी सेकेंड वीक एक NEP रिकमेंडेशन का ऊपर ट्रेनिंग होगा टेक्नोलॉजी उससे. एवरी थर्ड वीक इज लाइक वन डे, इट्स लाइक इंडिविजुअल सेशन. एवरी फोर्थ वीक आपका डेवलपमेंट ऑफ ई कंटेंट का ऊपर ट्रेनिंग होगा. अभी आपका वीडियो डेवलपमेंट के लिए ये 5 दिन से 2 सेशन हो गया. यू हैड 1 or 2 sessions, राइट. सो नेक्स्ट सिंस दिस मंथ वी हैव द दशहरा. We are doing the fourth week training in the third week itself. Coming Monday to Friday, you will be having 5 days training only on development of video resource. So, as a ek specific, so where do you find it? So, you can just go to CIET website. I'll share the link in the group, not in chat box now. I'll share 2 links in the WhatsApp group, which Dr. Gulshan must have created, or Mr. Aluk must have created. I'll just share it with them. They will share it with all of you. So you can continuously participate. Hamara prezi kaisa karna hai, wo bhi video already available hai. Aap dekhe learn kar sakte. Thik hai? Thank you. I think already we are out of time. Gulshan has already shown her face. Excuse me, ma'am. One query, ma'am. Can I? Gulshan, is it your tea time or you ma'am. Have to continue? Yes, ma'am. Yes, ma'am. We have already crossed 5 to 7 minutes. So Gulshan, if time permits, like what we can do, we can break for tea. Whoever has a question can stay back and ask their questions. And we can continue at 11:30 with the new resource person. Is that okay? Whatever time is your next question. Because everyone By 11:30, question. Yeah. Yes, ma'am.
So we will take their queries in our WhatsApp group and they can share their queries in this chat box also. So we will definitely respond to you, your all of your queries. So, but as of now, we are breaking for the tea for 15 minutes and we will join after 15 minutes. But before that, I would like to thank Angel ma'am for this enriching session. And ma'am has very well told us how technology can be integrated into the teaching learning process. And ma'am has shared many app applications with